Hey, hello everyone. Very welcome to the class. Yes, we are live now. Let's start the session. And yes, we are again here with your The Hindu Editorial and The Hindu Analysis. I'm Priyavrat Tripathi, and yes, this is all about me. I'm a graduate. I have 6 years of CAT training experience. For 2 consecutive years, I've myself given a CAT examination 2015 and 16, and both the times I've scored more than 9.8. And if you want to view my videos on YouTube, yes, as you are viewing, we are here on CAT for MBA channel. Apart from this, if you want to see my classes in an Academy app, you can go there and you can search me by my name. My name is Priyavrat Tripathi. In the CAT category, you can find me my videos there. The videos are really interesting, and I hope it will be helpful for you. Apart from this, let me tell you, we have the batches going on here on continuous basis. Continuous basis means we have our batches going on continuous basis. We start our batches every week, and every week around 2 to 3 batches start in the sector. These are the batches which have started in the previous weeks, and we'll be starting the batches in this week also. I've not got the list of the batches which are going to start in this week, but yes, soon, today or tomorrow, whichever video I'll be making, I'll be telling you about the batches which we are going to start. If you are a Plus subscriber, already a Plus subscriber, means you have taken your Plus subscription, you can view these videos. These batches are free for you, totally free of cost. But if you are not a Plus subscription, do not have a Plus subscription, I will suggest you to take the Plus subscription. It's totally, it is a very low cost. It is not really a costly one. Chalo, apart from this, I must tell you, dekho, An Academy pe hum kya karte hain? An Academy pe hamare paas har alternative week mein hum aapko kuch टेस्ट सीरीज जैसा लेते हैं. इस टेस्ट सीरीज का मेन फंक्शन क्या होता है? इस टेस्ट सीरीज का मेजर फंक्शन होता है ये टेस्ट का एनवायरनमेंट क्रिएट किया सकते हैं. इसमें क्विजेज, प्राइजेज और बाकी सारी चीजें होती हैं. तो प्लीज डू अटेंड दिस टेस्ट एंड गिव दिस टेस्ट. देयर अराउंड 28 लाख प्लस पीपल हु गिव दिस टेस्ट एवरी वीक, एंड यू गेट टू नो अबाउट योर परसेंटाइल हेयर बाय गिविंग दिस टेस्ट. You have to enroll yourself first for this test, and for enrolling you will have to use my code. My code is PVT10. Okay, if you have not taken an Academy subscription, please do take it. There is a discount going on for 10%. You will get a discount by enrolling yourself. If you are first time user, you have to enroll it by using my code PVT10. And let me tell you about the fees structure. Kya hai hamari An Academy ka? An Academy ka fees structure hai, dekho, agar aap 1 month, 2 month, 3 months ke liye jate ho, ya 6 months ke liye jate ho, dekho, around 12,600 for 6 months course. बट वहीं पर आप अगर 6 मंथ से 12 मंथ्स पे चले जाते हो, देखो फीस कितना डिजास्टिकली डिक्रीज हो जाता है. द फीस इज अराउंड 15,750 रुपीज. जस्ट दिस अ स्मॉल अमाउंट ऑफ फीस आफ्टर है ना, आफ्टर यू गेट दिस. ओके, अच्छा, देर आर टू टाइप्स ऑफ सब्सक्रिप्शन विच आर गोइंग ऑन एट प्रेजेंट. देर दो टाइप का सब्सक्रिप्शन है. एक तो आपके पास प्लस सब्सक्रिप्शन है, दूसरा आपके पास आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन है. मैं तो आपको सजेस्ट करूंगा पर्सनली कि आप किसी में भी जाओ, दैट इज गुड फॉर यू. बट आइकॉनिक में कुछ आपको अलग बेनिफिट्स मिलते हैं. जैसे कि अलग बेनिफिट्स क्या मिलते हैं, मैंने आपसे कह दिया कि सर आपको पर्सनल मेंटरिंग मिलती है. कहाँ पे? आइकॉनिक में प्लस पर्सनल मेंटरिंग मिल जाएगी आपको. क्विजेस करने को मिलते हैं आपको, वहाँ पे पर्सनल डाउट सॉल्विंग सेशंस मिल जाते हैं, 1-to-1 के जैसा एक लाइव इंट्रैक्शन हो जाता है. तो दैट इज़ अ वेरी गुड थिंग, है ना. चलो अब जल्दी से हम लोग अपने टॉपिक पर आते हैं. टॉपिक से आपको चीज़ें समझ में आएगी. दिस इज़ आर न्यूज़पेपर फॉर टुडे. आज का ये हमारा न्यूज़पेपर है. मैं इसको बस चेन्नई से चेंज करके मैं दिल्ली रीजन पे रख देता हूँ. दिल्ली विल बी सेटेबल फॉर ऑल द पीपल. दिस इज द दिल्ली पेज. पहला दो पेज जो है वो अपना जैकेट होता है. तो हम जैकेट पे तो जाएंगे नहीं, हम जाएंगे डायरेक्टली आपके कहाँ पर, ये आपके पहला पेज पर. ठीक है, पहले पेज को मैं थोड़ा इसे और वाइडन कर देता हूँ, आपको ज़्यादा अच्छे से ये दिखाई देगी. हाँ, ये आ गया. अब इसको हम अच्छे से एक एक करके एनालाइज करते हैं. देखो न्यूज क्या कह रहा है, न्यूज को एक बार देखना बड़े अच्छे से. गवर्नमेंट टू मॉनिटर ओटीटी प्लेटफॉर्म. क्या होता है ये? ट्रिगर नॉर्म्स टू प्लेस फॉर सोशल मीडिया. इंडिया पाकिस्तान अग्री टू एडर टू 2003 सीज फायर. सेम सेक्स मैरिज विल कॉज हैवॉक. गवर्नमेंट टेल्स हाईकोर्ट. 45+ नीड सर्टिफिकेट टू गेट वैक्सीन. अगर आपको वैक्सीन चाहिए तो 45+ का एक सर्टिफिकेट आपको चाहिए होगा. दीज आर फ्यू थिंग्स. तो
अच्छा, मेरी फोटो से शायद न्यूज़पेपर थोड़ा सा कट रहा है, मैं अपनी फोटो को यहाँ पे थोड़ी देर के लिए, जब तक हम आपके न्यूज़पेपर को दिखा रहे हैं, मैं फोटो को थोड़ी देर के लिए ऑफ कर लेता हूँ। हाँ, अब देखो मेरी फोटो शायद अब हिंड्रेंस नहीं होगा, देर विल नो हिंड्रेंस नाउ, यू कैन सी द न्यूज़पेपर वेरी क्लियरली। अब आराम से एक करके न्यूज़पेपर को हम लोग डिस्कस करते हैं बड़े अच्छे से, ठीक। थोड़ी देर बाद मैं भी विजिबल होऊंगा दोबारा से। आइए, सबसे पहला क्या कह रहा है, सबसे पहला कह रहा है गवर्नमेंट टू मॉनिटर ओटीटी कंटेंट। गवर्नमेंट जो है ओटीटी कंटेंट को मॉनिटर करने वाली है, मतलब ये क्या कह रहे हैं सर, क्या करने वाले हैं ये लोग, समझिएगा बड़े ध्यान से। थ्री टीयर मैकेनिज्म टू ऐड प्लेंट्स अगेंस्ट प्लेटफॉर्म। थ्री टीयर मैकेनिज्म आने वाला है। क्या ये थ्री टीयर मैकेनिज्म, एक बार जरूर मैं पढ़ के आपको सुनाता हूँ, इसको बड़ा कर दूँ। देखो नाउ यू यू अब मजे में इसको देखो एक बार ध्यान से। फॉर द फर्स्ट टाइम द गवर्नमेंट अंडर द एम्बिट ऑफ द इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी इंटरमीडिएटरी गाइडलाइंस एंड द डिजिटल आई होप द थिंग्स आर क्लियर नाउ। समझ में आ रही बात? एक बार जरा मैं नेटवर्क एक बार चेक कर लेता हूँ, शायद कुछ बफरिंग तो नहीं हो रही है। यस, आई होप द थिंग्स आर क्लियर, यू कैन व्यू माई वीडियो नाउ क्लियरली। देखो फॉर द फर्स्ट टाइम क्या हो रहा हैज़ बॉट इन, अच्छा खुद को पावर्स ज़्यादा दिए हैं गवर्नमेंट ने। एमरजेंसी पावर्स क्या मिले हैं, द न्यू रूल्स अनवील्ड एट द ज्वाइंट प्रेस कॉन्फ्रेंस बाय द इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी मिनिस्टर रविशंकर प्रसाद एंड इंफॉर्मेशन एंड ब्रॉडकास्टिंग मिनिस्टर प्रकाश जावड़ेकर। मीन देवर टू मिनिस्टर्स प्रेजेंट हु हैज़ कन्फर्ड दिस। एक तो आपके रविशंकर प्रसाद जी प्रेजेंट थे और प्रकाश जावड़ेकर जी प्रेजेंट थे। ले डाउन द थ्री टीयर ग्रीवेंस रिड्रेसल मैनेजमेंट। हाउ एवर ओवर एंड अबव दिस फ्रेमवर्क द गवर्नमेंट हैज़ इक्विप्ड इट सेल्फ विथ एमरजेंसी पावर्स टू ब्लॉक पब्लिक एक्सेस ऑफ एनी इंफॉर्मेशन। मतलब गवर्नमेंट के पास ये पावर रहेगी कि वो एमरजेंसी पावर्स रहेगी उसके पास कि वो किसी भी ब्लॉक पब्लिक एक्सेस मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन ब्रॉडकास्टिंग में इफ ही इज सेटिस्फाइड दैट इट इज नेसेसरी और एक्सपीडाइट एंड जस्टिफिकेबल गिव ऑर्डर्स टू ब्लॉक एक्सेस। उस केस में ये एक्सेस को भी ब्लॉक कर सकते हैं, बड़ी अच्छी बात। सच ऑर्डर्स कैन बी रिलीज विदाउट एनी अपॉर्चुनिटी ऑफ हियरिंग टू द पब्लिश्ड प्लेटफॉर्म। मतलब ऐसे ऑर्डर्स जो है इसमें जरूरी नहीं कि हमें प्लेटफॉर्म की बात सुननी पड़े, हम ये ऑर्डर्स को ऐसे ही रिलीज कर सकते हैं हम, मतलब गवर्नमेंट, द गवर्नमेंट इज थिंकिंग दिस, ठीक है। चलिए इसके पहले जरा देख लें कि ये न्यूज़ क्या था यहाँ पर, अगर मैं थोड़ी सी बात यहाँ से कर लूँ आपको। टाइटर नॉर्म्स इन प्लेस फॉर सोशल मीडिया। सोशल मीडिया पे भी कुछ टाइटर नॉर्म्स आए हैं, वो क्या किया गया है जरा एक बार इसको भी पढ़ के सुनाएं। द सेंटर ऑन थर्सडे नोटिफाइड न्यू स्ट्रिक्ट गाइडलाइंस। देखो यहां पर आपको दिख रहा है द सेंटर ऑन थर्सडे नोटिफाइड न्यू, थर्सडे मतलब टुडे इज योर थर्सडे, नहीं टुडे इज योर फ्राइडे, इट्स यस्टरडेज न्यूज। The Center on Thursday notified new stricter guidelines for social media intermediaries, making it mandatory for platforms such as WhatsApp to help identify the originator of the unlawful message. मतलब गवर्नमेंट ने कुछ ऐसे रूल्स बनाए हैं कि WhatsApp पे जो मैसेज सर्कुलेट करते रहते हैं, अब WhatsApp मान लो WhatsApp हो गया, Telegram हो गया या Facebook हो गया, ऐसी चीज़ों पे एक एक व्यक्ति ने उस मैसेज को बनाया, उसके बाद वो शेयर होते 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 बहुत ज़्यादा फैल गया, पता नहीं चल रहा है कि हु हैज़ फर्स्ट शेयर दिस न्यूज। तो गवर्नमेंट ने कुछ ऐसे रूल्स बनाए हैं कि अब वहां पर उसको ओरिजिनेटर को वहां पर गवर्नमेंट आइडेंटिफाई कर पाएगी। इट विल ऑल्सो रिक्वायर द लाइक्स ऑफ ट्विटर, फेसबुक एंड यूट्यूब टू टेक डाउन सच मैसेजेस विद इन अ स्पेसिफाइड टाइम फ्रेम एंड सेट अप ग्रीवेंस रिड्रेसल मैकेनिज्म। दिस वुड बी द थिंग, ठीक है। नेक्स्ट न्यूज़ पर हम आते हैं कि नेक्स्ट न्यूज़ क्या कह रहा है, इसको भी जरा एक बार समझते हैं।
India Pakistan to agree. India Pakistan agree to adhere to 2003 ceasefire. अब 2003 का ceasefire क्या था? The file picture shows army jawans patrolling at the border in Kashmir, Kupwara district. The decision was announced after discussion between the director generals, DGMO कहते हैं इसको, तो director general of military operations, director generals of military operations of both sides over the established hotline on February 22. In the interest of achieving mutual beneficial and sustainable peace along the borders, the two DGMOs agreed to address each other's core issue and concerns which have the pro propensity to disturb peace and led to violence. The statement issued in Delhi and Islamabad said, okay, means they will go on the ceasefire agreement that was issued or that was first legalized in 2003. London courts node for Nira Modi's extradition. ठीक है, extradition मतलब होता है देश में वापस लाना, वापस वहां से लाना. London court ने कह दिया कि अब नीरव मोदी को वापस अपने देश ले जा सकते हैं. ये पहली बार ये चीजें हुई है, मतलब नीरव मोदी जी को देश लाया जाएगा वापस से. The Westminster Magistrates Court in London on Thursday allowed Indian extradition request against businessman Nirav Modi, who is wanted in connection with the 13,758 crore Punjab National Bank fraud. Ruling that the prima facie, the first evidence, prima facie case has been made out, the orders will be sent to the Secretary of the State for the United Kingdom's Home Department for further action. The Secretary of the State has to take a decision between 2 months to seek an extradition from the High Court appealing to the state. Okay. These are the rules and these are the things. कैसे उनको देश में वापस लाया जाएगा, कैसे है ना, द ऑर्डर विल बी सेंड, ऑर्डर पहले जो है सेक्रेटरी ऑफ स्टेट को भेजा जाएगा, कहाँ से, यूनाइटेड किंगडम के होम डिपार्टमेंट से, ताकि आगे का एक्शन लिया जाए. सेक्रेटरी ऑफ स्टेट जो है उसको डिसीजन लेना पड़ेगा 2 महीने के अंदर अंदर, है ना, या फिर एक्सटेंशन सीक करना पड़ेगा हाई कोर्ट से. अपीलिंग टू द सेक्रेटरी ऑफ द स्टेट डिसीजन इन द हाई कोर्ट इज ओनली पॉसिबल विद द कोर्ट्स परमिशन. ठीक है, नोटिस ऑफ द एप्लीकेशन फॉर अप्रूवल टू appeal has to be sought within 14 days from extradition or discharge ordered by the Secretary of State. These are the things. मतलब एक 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 compilative तौर पे आपको एक news मिल गया. और क्या news मिल रहा है कि हाँ सर, नीरव मोदी को देश में वापस लाया जाएगा. I hope you can understand what I'm trying to say. 45 plus certificate to get vaccine. Ministry to issue format for medical certification soon. Ministry जो है ये एक issue release करेगी. The Union Health Ministry will soon issue the format of the medical certificate required by beneficiaries in the 45 plus category with comorbidities. अब जो है ना, अब हम vaccine के next stage पे पहुंच रहे हैं. इस next stage में क्या होना है, इससे पहले stage में जो है जिनको vaccine दिया जा रहा था वो older age वाले को दिया जा रहा था, या फिर जिनके पास comorbidities नहीं है उनको भी दे रहे थे. अभी क्या है कि जिसको कोमोबिलिटीज है उसको भी देंगे, लेकिन उनका एज जो है 45 प्लस होना चाहिए, समझे. द गवर्नमेंट विल ऑल्सो रिक्वायर बेनिफिशरीज टू रजिस्टर ऑन द कोविन ऐप. जिनको भी ये बेनिफिट उठाना है उनको कोविन ऐप पे जाकर रजिस्टर करना होगा, अलॉन्ग विद आधार कार्ड details, photo ID and signed medical certificate if needed to get the details where and when to get the vaccine. We are getting inquiries about older person not being able to use the app and their registration. This is also being looked into. अब looked into का मतलब होता है investigate करना. कभी look into आ गया उसका मतलब होता है investigate करना. Look at होता है किसी की तरफ देखना. See into का मतलब होता है विचार करना, सोचना, विचार करना. Turn into का मतलब होता है transform या convert करना. Eat into का मतलब होता है destroy करना, और break into का मतलब होता है forceful entry. ये सारे के सारे phrasal verbs होते हैं कि कैसे आप into लगा verb के साथ into लगा के उसको phrasal verb के तौर पे convert करके इसे अलग meaning express कर सकते हैं. An announcement will be made soon, the health officer said. बताओ भैया, समझ आ रही है बात सबको? कोई doubt तो नहीं किसी को भी?
अच्छा ये भी देखो, एक एक गवर्नमेंट ने हाई कोर्ट का कहा है कि सेम सेक्स मैरिज जो है हमारे देश में अलाउड नहीं है, और क्यों नहीं अलाउड है गवर्नमेंट ने क्या कहा उसको लेके। द सेंटर ऑन थर्सडे अपोज्ड एनी चेंज टू द एग्जिस्टिंग लॉ ऑन मैरिज टू रिकॉग्नाइज सेम सेक्स मैरिजेस, सेइंग मतलब यहाँ कौन से वाइफ एंड द चिल्ड्रन बॉर्न आउट ऑफ देयर यूनियन, है ना, उनके मिलने से बच्चे जन्मेंगे। The center argued in the Delhi High Court. It said the 2018 judgment of the Supreme Court decriminalizing homosex was neither intended to nor did it in fact legitimate the conduct in question. मतलब ऐसा नहीं है, पहले क्या होता था, पहले की सिचुएशन को बताते हैं। सेम सेक्स मैरिज को क्रिमिनल ऑफेंस के अंतर्गत माना जाता था, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने पिछले जो 2018 का जजमेंट दिया है वहाँ डिक्रिमिनलाइज कर दिया गया है। गवर्नमेंट ये कह रही है कि उसको सुप्रीम कोर्ट का डिक्रिमिनलाइज करने का कहीं भी ये मतलब नहीं था कि उसको लीगल बना दिया गया है, स्टिल इनलीगल। ये देखो आपका फ्रंट पेज कवर हो गया, फ्रंट पेज में जितनी भी न्यूज़ थी वो न्यूज़ हमने सारी की सारी कंप्लीट कर ली। ये एक छोटा सा न्यूज़ क्या है आपके पास में, इसको भी देखिएगा। पुलिसमैन यूज एनिमेशन टू एक्सप्लेन राइट कंस्पिरेसी। दिल्ली पुलिस स्पेशल सेल ऑन वेंसडे सबमिटेड इन ककरडुमा, ककरडुमा अपना एक प्लेस है वहाँ पे, ककरडुमा कोर्ट द थर्ड सप्लीमेंट्री चार्ज शीट इन द डेली केस। द डॉक्यूमेंट हैज बीन सपोर्टेड बाई एनिमेशन एक्सप्लेन दैट द राइट्स वेयर पार्ट ऑफ लार्ज स्केल कॉन्स्पिरेसी सेड अ सीनियर पुलिस ऑफिसर। द चार्ज शीट मेनली फोकस्ड ऑन एविडेंस दैट दे गॉट आफ्टर फॉरेंसिक लेबोरेटरी रिपोर्ट। ओके ओके ओके, दैट्स गुड। कार्टून के थ्रू समझाया गया है कि कैसे ये इंसिडेंट्स हुए थे। ये राजस्थान के चीफ मिनिस्टर अशोक गहलोत हैं। तो अशोक गहलोत जी क्या कह रहे हैं, With COVID-19 cases registering a surge in several states, the Rajasthan government on Thursday made it mandatory for those travelling for Maharashtra and Kerala to carry their negative RT-PCR test report with them. अगर आप राजस्थान जा रहे हैं, कहाँ से, महाराष्ट्र से या केरला से, तो आप नेगेटिव एक अपना रिपोर्ट, मतलब ये नहीं कि रिपोर्ट लेके चले गए और रिपोर्ट में पता चला कि सही में कोरोना हुआ हुआ है, अरे कोरोना नहीं हुआ हुआ, RT-PCR टेस्ट रिपोर्ट, मतलब पहले आप टेस्ट करवाइए, टेस्ट करवाने के बाद आइए। द हेल्थ प्रोटोकॉल विल बी स्ट्रिक्टली इन्फोर्स टू चेक द स्प्रेड ऑफ द वायरस इन द स्टेट। चलो यहां तक फर्स्ट पेज आपका हो गया। जब आपका फर्स्ट पेज हो जाता है तो हम सीधे सीधे बढ़ जाते हैं कहां पर, अपने एडिटोरियल सेशन पे। एडिटोरियल अपना होता है 6th and 7th पेज। तो आज हम पहले 7th पेज करेंगे, फिर हम 6th पेज आपको दिखाएंगे कि व्हाट इज द 7th पेज एंड देन व्हाट इज द 6th पेज। देखो सबसे पहला न्यूज तो ये है, ये ज्ञान देने की कोशिश कर रहे हैं कि शुड गवर्नमेंट रेगुलेट ऑनलाइन प्लेटफॉर्म, क्या गवर्नमेंट को ऑनलाइन प्लेटफॉर्म रेगुलेट करना चाहिए। दूसरा ये देखो इनहिबिटिंग फ्री स्पीच, और तीसरा देखो ये COVID-19 को इतना सारा वैक्सीन डाल रहे हैं, तो यहाँ से वैक्सीन जब डाले हैं तो ये देखो दूसरा COVID-2 जो है वो यहाँ से निकल के घर जा रहा है। मतलब COVID-1 को सारा का सारा वैक्सीन जो है COVID-1 के लिए बना लिए, ये दिखाना ये चाह रहे हैं कि जितनी भी वैक्सीन आपने बनाई वो COVID-1 के लिए बनाई, कोविड वैक्सीन को आपने मार दिया है, इट इज डेड, बट COVID-2 एंड COVID-3 विच इज स्टिल अ स्मॉल बॉय हियर, इट इज मूविंग टुवर्ड्स द कंट्री। ठीक है, कोई डाउट तो नहीं। वार्निंग टू द यूके, क्या वार्निंग है जरा वो भी देख लें हम लोग। इंडिया टुडे गेव व्हाट डिप्लोमेटिक ऑब्जर्वर्स बिलीव टू बी द लास्ट एंड फाइनल वार्निंग टू द ब्रिटेन
that if its decision to sell arms to South Africa is final and irrevocable. एक मिनट में जूम इन, इंडिया टुडे गेव व्हाट डिप्लोमेटिक ऑब्जर्वर्स बिलीव टू बी द लास्ट एंड फाइनल वार्निंग टू द ब्रिटेन नेशन स्टडी ग्रुप टू मीट. ओके द फाइनल वार्निंग स्टेटमेंट दैट द ब्रिटिश डिसीजन क्रिएटेड अ न्यू सिचुएशन इन विच इट वॉज इनकम्बेंट ऑन द मेंबर्स of the study group to reconsider the utility of the group meeting at all, expressing India's regret over the British decision even before the study group has met. Mr. Swarn Singh, however, said if Britain was willing not to make any supply of arms to South Africa till the report of the study group has been considered by the Commonwealth government, Commonwealth jisme aapka Britain bhi ek part hai, we should be willing to reconsider our attitude. Diplomatic observers see in the latest warning India's desire not to take any participated action. I hope everyone can understand what I'm trying to say. I've hidden my video for a few minutes so that you can see the newspaper clearly on your screen. Diplomatic observers we see in the latest warning India's desire not to take any participate action. India wants every aspect of the issue, particularly interests of African countries, to be considered. These observers, however, feel that if Britain does not show any flexibility in its attitude, the study group would not only become futile, barbaad ho jayega, bekar ho jayega, but certain other consequences would follow. India had on Monday warned Britain that any British supply of arms to South Africa would before the study group completed its work would have serious implications for the very existence of the Commonwealth. चलिए आई होप द थिंग्स आर क्लियर टिल नाउ. अब हम क्या करते हैं, इसको आगे लेके चलते हैं नेक्स्ट पेज पर. पॉस्टुलेट टू अ राइट रिमेंबरिंग द स्ट्रेच ऑफ ईयर एंड स्वेट फॉलोड द वायलेंस इन दिल्ली 2020. दिल्ली वायलेंस की बात कर रहे हैं. अच्छा ये 100 ईयर्स अगो का क्या कहना चाह रहे हैं वो भी ज़रा देख ले. 100 ईयर्स अगो मतलब जैसे अभी 2021 चल रहा है तो 1921 में क्या हुआ था. शायद 100 साल पहले पब्लिश हुआ था. द रिफॉर्म डक इज लेइंग गोल्डन एग्स. द इंडिजिनस गवर्नमेंट ऑफ बिहार हु हैज जस्ट अर्न द डिस्टिंक्शन ऑफ बीइंग अवार्ड इनॉग्रेटर ऑफ द रिफ्रेशन बिहार नॉन कॉपरेशन. देयर वाज अ टाइम इन 1920 नॉन कॉपरेशन मूवमेंट स्टार्टेड बाय गांधी जी. द मिनिस्टर रिप्रेजेंट्स हाँ एक्सट्रीमिस्ट एंड द मॉडरेट्स है ना. क्या बोलना चाह रहे हैं जरा वो भी देख लें एक बार. एक बार थोड़ा सा बस पढ़ के देखते हैं इसको थोड़ा सा. शुड गवर्नमेंट्स रेगुलेट द ऑनलाइन प्लेटफॉर्म. Australia's Prime Minister Scott Morrison had this to say about the tech companies. They may be changing the world, but that doesn't mean they should run it. However, there has also been a criticism that the driving forces behind the new code is media mogul. Media, इनका कहना है कि media जो के जो लोग हैं वो change करवाना चाहते हैं इसे. I hope कोई doubt नहीं किसी को भी यहाँ तक.
चलो दिस वॉज द एडिटोरियल टूडे, क्या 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 न्यूज़ हमने देखा है. जितने को जितना भी आप फर्स्ट पेज में पढ़ोगे ना, अप्रॉक्सीमेटली आप मान के चलो कि इस पेज में भी बस उतना ही न्यूज़ होगा एडिटोरियल में भी. सर एक बार जल्दी से मैं आपको पेज नंबर 6 एक बार दिखा देता हूँ. पेज नंबर 6 आज का क्या कह रहा है, ये पेज नंबर 5 हो गया, पेज 6 ये रहा. आप वैक्सीन इनइक्विटीज, द गवर्नमेंट कैन कंसीडर वैक्सीनेटिंग ऑल दोज ओवर 45 ईयर्स ऑफ एज. द डिसीजन टू ओपन अप अबाउट 20,000 प्राइवेट हॉस्पिटल्स अक्रॉस वंस एट वंस इंक्रीज द नंबर ऑफ वैक्सीनेशन साइट roping in the million at the end of the 6 weeks. Since the vaccination program began, only a little over a third of health chalo, I hope everything is understood till now, all the editorial point and everything. Single party domination, democracy impaired. Those who believe in progressive politics must ensure that winning polls through any means can never be an objective. Okay. Battleground West Bengal, a danger to democracy. This is a political news. The political news never come in the examination. Never means never. Top city of anti defection law. Okay. चलो फिर आज की क्लास को हम लोग एंड करते हैं. प्लीज डू नॉट फॉरगेट टू कम इन द इवनिंग 9:30 में हमारी क्लास. आज दोबारा से आज हम पैरा जंबल और एरे डिटेक्शन का आपको एक बहुत बढ़िया सा कॉन्सेप्ट करवाएंगे, है ना. चलो फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास हम लोग. बाय बाय, टेक केयर, हैव अ गुड डे एवरीवन, एंड वेरी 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 मच थैंक यू फॉर कमिंग टू टुडेज क्लास. एंड यस, इफ यू आर फर्स्ट टाइम यूजर ऑफ एन अकेडमी, डू यूज माई कोड PVT10. आई हैव मेड सम वेरी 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 वैल्यूबल मटेरियल्स ऑन एन अकेडमी ऐप ऑल्सो.